Welcome to the children's place. एक दिन की बात है। एक दिन बाजू चील अपने 5 अंडों को लेकर मीनू चिड़िया के घर में आती है। मीनू चिड़िया बाजू चील को देखकर बहुत ज्यादा डर जाती है और वे बाजू चील से कहती है, बाजू चील, तुम मेरे घर में क्यों आई हो? क्या तुम मेरा शिकार करने के लिए आई हो? चिड़िया, तुम मुझसे बिल्कुल भी मत डरो। मैंने पक्षियों का शिकार करना छोड़ दिया है और मैं अपने ये 5 अंडों को लेकर यहाँ पर इसीलिए आई हूँ कि मैं पहाड़ों की तरफ अपना एक लकड़ियों का घर बना रही हूँ। लेकिन मेरे पास अभी अपने इन 5 अंडों को रखने की कोई भी जगह नहीं है। इसीलिए मैं जानती हूँ कि तुम बहुत ही रहमदिल हो, इसीलिए मैं अपने अंडों को लेकर तुम्हारे घर में आई हूँ। मीनू चिड़िया, क्या तुम कुछ दिनों के लिए मेरे इन 5 अंडों को अपने घर में रख सकती हो? चील बहन, आप बिल्कुल भी चिंता ना करें। आपको मेरे घर में जितने दिन भी अपने अंडों को रखना है मैं रख लूंगी और आप बिल्कुल भी चिंता मत करिएगा। मैं आपके अंडों का अच्छे से ध्यान रखूंगी। मेरा जैसे ही लकड़ियों का घर तैयार हो जाएगा मैं फौरन वापस आकर अपने अंडों को ले जाऊंगी। इतना कहकर वे बाजू चील वहां से चली जाती है। ये सारे अंडे चील बहन के हैं। मुझे इन अंडों का बहुत अच्छे से ध्यान रखना होगा। अगर इसमें से एक भी अंडे को कुछ भी हो गया तो चील बहन तो मुझे नहीं छोड़ेंगी। बहुत प्यास लग रही है, चलो मैं जल्दी से जाती हूँ और नदी से पानी पीकर आ जाती हूँ। फिर ये कहकर वे मीनू चिड़िया नदी की तरफ पानी पीने के लिए चली जाती है। कलू जी, ये मीनू चिड़िया तो कहीं चली गई है। चलो हम घर की खिड़की से झांककर देखते हैं कि मीनू चिड़िया के घर में भोजन पड़ा है। हाँ रानी, मीनू चिड़िया के घर में थोड़ा बहुत तो भोजन पड़ा ही होता है। चलो हम जल्दी से खिड़की से देखते हैं। फिर कालू कौवा और रानी कौवी घर की खिड़की से मीनू चिड़िया के घर के अंदर झांकने लगते हैं। रानी, ये मीनू चिड़िया के घर में तो बिल्कुल भी भोजन नहीं दिख रहा। लगता है सुबह मीनू चिड़िया सारा भोजन खा गई होगी। कैलू जी, ये सब छोड़ो, वे देखो सामने कितने सारे अंडे हैं। लगता है ये सारे अंडे मीनू चिड़िया के हैं, लेकिन मीनू चिड़िया ने इतने सारे अंडे दिए और ये बात हमें पता ही नहीं। हाँ रानी, मीनू चिड़िया ने इतने सारे अंडे दिए हैं, मतलब कुछ ही दिनों में इस जंगल में सबसे ज्यादा बच्चे मीनू चिड़िया के होंगे। कैलू जी, अगर ऐसा हो गया तो मीनू चिड़िया अपने इतने सारे बच्चों के साथ हम सब पक्षियों पर दादागिरी करेगी और हम सब पक्षियों को अपने बच्चों से डराएगी। रानी, मुझे तो हैरत है कि मीनू चिड़िया ने इतने सारे अंडे दिए और ये खबर हमें पता ही नहीं चली। अगर इन अंडों में से बच्चे निकल गए तो इस पूरे जंगल में एक वाहिद मीनू चिड़िया ही होगी जिसके इतने सारे बच्चे होंगे और मैं ऐसा होने नहीं दूंगी। चलो रानी, हम मीनू चिड़िया के सारे अंडों को चोरी कर कर यहाँ से ले जाते हैं और कहीं ले जाकर फोड़ देते हैं। हाँ कैलू जी, ये एकदम ठीक रहेगा। चलो इससे पहले मीनू चिड़िया आए, हम मीनू चिड़िया के सारे अंडों को यहाँ से चोरी कर कर ले जाते हैं। फिर कालू कौवा और रानी कौवी मीनू चिड़िया के घर के अंदर आ जाते हैं। कैलू जी, चलो हम ये सारे अंडे एक पोटली में डाल देते हैं। कालू कौवा और रानी कौवी चील के सारे अंडे एक पोटली में डालकर वहां से चोरी कर कर ले जाते हैं। कुछ देर के बाद मीनू चिड़िया वापस अपने घर में आती है तो वे चील के सारे अंडों को वहां से गायब देखकर बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है। ये क्या हो गया? ना जाने चील बहन के सारे अंडे कहाँ चले गए। लगता है मेरे जाने के बाद किसी ने चील बहन के सारे अंडे चोरी कर लिए हैं। लेकिन अब मैं क्या करूं? चील बहन को मैं क्या जवाब दूंगी? आखिर किस पक्षी ने चील बहन के अंडे चोरी किए होंगे? कालू कौवा और रानी कौवी चील के सारे अंडों को लेकर एक गुफा में आ जाते हैं। रानी, चलो हम इन सारे अंडों को यहीं पर ही फोड़ देते हैं ताकि इन सारे अंडों का यहीं पर ही काम तमाम हो जाए। कैलू जी, मैं क्या कहती हूँ, हम इन अंडों को नहीं फोड़ते हैं बल्कि इन अंडों में से जो बच्चे निकलेंगे हम उन्हें पाल पोस कर बड़ा कर लेंगे।
और फिर जब ये बच्चे बड़े हो जाएंगे तो हम पूरे जंगल पर दादागिरी करेंगे और अपने बच्चों के साथ हम सभी पक्षियों को डराएंगे और खूब राज करेंगे। हाँ रानी, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। अगर हमने इन अंडों में से निकले हुए बच्चों को बड़ा कर दिया तो पूरे जंगल में हमारे ही सबसे ज्यादा बच्चे होंगे और हम पूरे जंगल में राज करेंगे। कालू कौवा और रानी कौवी ये समझ रहे थे कि ये अंडे मीनू चिड़िया के हैं, लेकिन उनको तो ये पता ही नहीं था कि ये अंडे मीनू चिड़िया के नहीं बल्कि बाजू चील के हैं। दूसरी तरफ मीनू चिड़िया तो बहुत ज्यादा परेशान होती है। वे मीनू चिड़िया कालू कौवे और रानी कौवी के घोंसले में भी आती है, लेकिन वे देखती है कि कालू कौवा और रानी कौवी तो वहाँ होते ही नहीं हैं। ये कालू कौवा और रानी कौवी कहाँ चले गए? कल तक तो ये अपने घोंसले में ही थे। लगता है चील बहन के सारे अंडे ये कालू कौवे और रानी कौवी ने ही चोरी किए हैं। लेकिन अब मैं कालू कौवे और रानी कौवी को कहाँ से ढूंढूंगी? मीनू चिड़िया बहुत ज्यादा परेशान होती है और वे सारी रात चील के अंडों को ही इधर से उधर ढूंढ रही होती है। जंगल में सुबह हो जाती है। बाजू चील ने पहाड़ों की तरफ अपना एक लकड़ियों का पक्का घर बना लिया था और बाजू चील बहुत ज्यादा खुश थी। मैंने अपना लकड़ियों का पक्का घर बना लिया है। चलो अब मैं मीनू चिड़िया के पास जाती हूँ और अपने सारे अंडों को वापस अपने घर में ले आती हूँ। बाजू चील अपने अंडों को लेने के लिए मीनू चिड़िया के पास चली जाती है, जिस गुफा में कालू कौवा और रानी कौवी रह रहे थे। बाजू चील उस गुफा के पास से ही गुजर रही थी, तो बाजू चील को कालू कौवे और रानी कौवी की बातें करने की आवाज सुनाई देती है। बाजू चील कहती है, ये आवाज तो कौवा और कौवी की लगती है। लगता है जंगल के पक्षियों ने कौवा और कौवी को जंगल से निकाल दिया होगा, जभी तो कौवा और कौवी इस गुफा में रह रहे हैं। चलो मुझे क्या करना है, मैं तो मीनू चिड़िया के घर जाती हूँ। फिर ये कहकर वे बाजू चील मीनू चिड़िया के घर की तरफ चली जाती है। मैं क्या करूँ, कल सारी रात मैं सोई भी नहीं हूँ। पूरी रात बस मैं बाजू चील के अंडों को ही इधर से उधर ढूंढ रही थी, लेकिन मुझे कहीं पर भी बाजू चील के अंडे नहीं मिले। अब ना जाने बाजू चील मेरे साथ क्या करेगी। मीनू चिड़िया इतना कहती ही है कि बाजू चील मीनू चिड़िया के घर में आ जाती है। कैसी हो मीनू चिड़िया, और ये बताओ मेरे अंडे कैसे हैं? फिर मीनू चिड़िया बाजू चील को सारी बात बताती है कि बाजू चील के अंडे किसी पक्षी ने चोरी कर लिए हैं। क्या मेरे अंडे किसी ने चोरी कर लिए हैं? मीनू चिड़िया, मैंने तुम पर विश्वास कर कर अपने अंडे तुम्हें सौंपे थे और तुमने मेरे अंडों का ध्यान नहीं रखा। बाजू चील, मेरी इसमें कोई भी गलती नहीं है। मुझे बहुत जोर से प्यास लग रही थी और मैं नदी से पानी पीने के लिए गई। बस उतनी ही देर में कोई पक्षी आपके सारे अंडों को चोरी कर कर ले गया। चिड़िया, अगर मुझे मेरे अंडे वापस ना मिले तो जो मैंने लकड़ियों का घर बनाया है वे मेरे किस काम का, और मेरी ये जिंदगी भी किस काम की। चील बहन, आप बिल्कुल भी परेशान मत हो, मैं आपके अंडों को जल्द ही ढूंढ लूंगी। मुझे तो शक है कि कौवा और कौवी ने ही आपके अंडे चोरी किए हैं, क्योंकि वे कल से अपने घोंसले से गायब हैं। न जाने वे कहाँ गए हुए हैं। चिड़िया, मुझे पता है कि वे कौवा और कौवी कहाँ हैं। जब मैं तुम्हारे घर पर आ रही थी तो रास्ते में मुझे एक गुफा दिखी थी। उस गुफा में से उस कौवा और कौवी की आवाज आ रही थी। मुझे यकीन है कि उस गुफा में वे कौवा और कौवी हैं। चील बहन, चले, आप मुझे उस गुफा में ले चले। मुझे यकीन है कि कालू कौवे और रानी कौवी ने ही आपके अंडे चोरी किए हुए हैं, जभी तो वे उस गुफा में रह रहे हैं। बाजू चील और मीनू चिड़िया उस गुफा की तरफ चले जाते हैं, जिसमें कालू कौवा और रानी कौवी रह रहे होते हैं। मीनू चिड़िया और बाजू चील जैसे ही उस गुफा के अंदर आते हैं तो वे कालू कौवे और रानी कौवी को उस गुफा में देखते हैं और बाजू चील अपने अंडों को भी देख लेती है। चील बहन, मैंने आपसे नहीं कहा था
कि कालू कौवे और रानी कौवी ने ही आपके अंडे चोरी किए होंगे। क्या ये सारे अंडे चील दीदी के हैं? पर हमें तो लग रहा था कि ये सारे अंडे मीनू चिड़िया तुम्हारे हैं। हाँ मीनू चिड़िया, जभी तो हमने ये सारे अंडे चोरी किए। हम नहीं चाहते थे कि पूरे जंगल में सबसे ज्यादा बच्चे तुम्हारे हों। बाजू चील को कालू कौवे और रानी कौवी पर बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और बाजू चील कालू कौवे और रानी कौवी को बहुत ज्यादा पीटने लगती है। इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है? छल करने वाला अपने किए का फल अवश्य भुगतता है।